आप सभी। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और आज मैं लेके आई हूँ फिर से एक चैलेंज वीडियो, और वो है स्निजलिंग चैलेंज। मतलब मुझे छींकना है, और किस चीज़ से छींकना है वह मैं आप लोग को पहले बता देती हूँ। तो ये आप लोग देख सकते हैं, लाल मिर्च का पाउडर है ये, और साथ ही साथ मैंने 2 लाल मिर्च ये वाला ले लिया है। तो लाल मिर्च का पाउडर वैसे गाइस खाने में बहुत, मतलब अगर नहीं हो खाने में तो बहुत ज़्यादा बेस्वाद लगता है खाना। तो इससे अगर मुझे छींक लाना है तो आई होप कि मैं ला पाऊँ छींक। और वैसे देखने में बहुत ज़्यादा ख़तरनाक लग रहा है, डर लग रहा है मेरे को, मतलब कहीं नोज़ के अंदर ना चला जाए तो। लेकिन देखते हैं, चैलेंज एक्सेप्ट किया है तो करके देखते हैं, और आई होप सब अच्छा होगा। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये आप लोग देख सकते हैं लाल मिर्च का पाउडर, और मैंने साथ ही साथ नैपकिन वगैरह सब ले लिया है। तो सबसे पहले लाल मिर्च का पाउडर बाद में यूज़ करेंगे, पहले ये वाली मिर्च से छींक लाने की कोशिश करते हैं। गॉड, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। ये सब नहीं आ रहा है, लेकिन अच्छी ला के रहूँगी कैसे भी। आगे चला गया वापस। ऐसे जा रहा है यार। आ गया पहला छींक। माय गॉड, मिर्च और छींक ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। ऐसा लग रहा है फिर आने वाला है, तो देखते हैं। ऐसा लग रहा है नोज़ अंदर ना, मतलब मिर्च अंदर चला गया है शायद तक। बहुत जल रहा है मेरे को, बहुत ख़तरनाक और बहुत डिफ़िकल्ट चैलेंज है गाइस। तो मेरे को 2 बार छींक आ चुका है, और अब सूखी लाल मिर्च से भी ट्राई कर लेते हैं, क्योंकि अगर इसको लेके आए हैं तो इसको एक बार ट्राई करना चाहिए। ओह माय गॉड, इसमें तो आ ही नहीं रहा है, बल्कि मेरा नाक थोड़ा ना अजीब टाइप का फील हो रहा है मेरे को। आई होप आप लोग थोड़ा सा, मतलब आप लोग को थोड़ा अच्छा लग रहा होगा मेरा वीडियो। थोड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा। आ ही नहीं रहा है गाइस, इसमें तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। इससे ज़्यादा ख़तरनाक और ये सूखी लाल मिर्च है, जिससे तुरंत मेरे को छींक आ गया, वो भी 2 बार। अगर मैं खाना बनाते रहूँगी और हल्का सा मिर्च का तड़का लग जाएगा तो तुरंत छींक आने लगता है। अभी पता नहीं, आ ही नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है नाक से। हालत ख़राब हो गया गाइस, बहुत ज़्यादा, बहुत। एक लास्ट ट्राई करते हैं। इस सूखी लाल मिर्च से बिल्कुल भी छींक नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, सिर्फ पानी ही, नाक से पानी आ रहा है और ज़्यादा। एक लास्ट ट्राई इससे करते हैं, और अगर नहीं होगा तो मैं सिर्फ 2 बार छींक ली हूँ। बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा है, छींक आ ही नहीं रहा है, और उल्टा नाक में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, मतलब बहुत ज़्यादा नोज़ से पानी आ रहा है। तो आई होप
तो फाइनली गाइस मेरे को 3 बार छींक आ गया और मैं चैलेंज जीत चुकी हूँ और बहुत ज़्यादा नोज से पानी आ रहा है। तो आई होप मैं बात भी नहीं कर पा रही हूँ। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा और जो चैलेंज था वो पसंद आया होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, मुझे पता चले कि आप लोग को वीडियो पसंद आया है। और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा चैलेंज कैसा लगा। और अगर आप लोग चैलेंज आगे और मतलब देखना चाहते हैं कुछ और चैलेंज तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करिएगा और मैं मिलूँगी बहुत जल्द एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए। हालत ख़राब हो गया बहुत ज़्यादा।